ये हमारे पास एक होम थिएटर है जिसमें कि आप देख सकते हैं 20-30 की ऐसी लगी है। 4x1 का ये 2x1 है, 2 स्पीकर के साथ है ये। और इसमें प्रॉब्लम हो रहा है ऐसा, जब हम इसमें लाइट देते हैं ना तो बहुत ही नॉइस आ रही है। दिखाते हैं हम आपको, लाइट देखिए कितनी नॉइस आ रही है। तो इसका नॉइस का फिक्सेशन सबसे बेस्ट तरीका हम दिखा रहे हैं यहाँ पे। जो इसकी बेस की लाइनें हैं ना, हम इसको सबसे पहले लाइट ऑफ कर देते हैं। और यहाँ बैस की लाइनें में प्रॉब्लम हो जाती है कई बार आईसी बदलते समय, कई इसका आईसी बदली गई है। यहाँ एक कनेक्शन यहाँ से छूटा हुआ है, यहाँ से इसकी इस लाइन से यहाँ तक आती है, और ये कनेक्शन यहाँ से भी सही से कनेक्ट नहीं हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये वायर है और इसके वायर की मदद से हम इसे ज्वाइन करेंगे। और उसके बाद फिर से हम चेक करेंगे कि आवाज़ उसके बाद किस तरीके की आती है। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं, इसको यहाँ से हम देखिए यहाँ कनेक्ट कर दिए। इसके बाद ये पहला वाला हमारा है, ठीक है, यहाँ पे हम कनेक्ट कर देंगे। ये दूसरा वाला में शॉर्ट नहीं होना चाहिए, ध्यान रहे। और ये दूसरा बचा के आपको, ठीक है, यहाँ पे ये दूसरा लाइन में शॉर्ट ना होते हुए यहाँ आपको लाना है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, इसको कट कर लेंगे, हम अलग कर देंगे कट करके। तो मेरे पास ये रहा सर्जिकल ब्लेड, ठीक है। यहाँ पे हमने इस लाइन को, यहाँ हमको कनेक्टिविटी में प्रॉब्लम था इसलिए नॉइज़ ज़्यादा आ रहा था। अब चेक करते हैं इसमें कि नॉइज़ इसकी कैसी है, और थोड़ी सी सॉन्ग बजा के चेक करेंगे। तो चालू कर दिया हमने, देखिए नॉइज़ बंद हो चुका है। चलिए अभी हम दूसरे मोबाइल से कनेक्ट करके ब्लूटूथ से एक बार थोड़ा कोई सॉन्ग बजा देते हैं, ठीक है। देखिए कनेक्टिंग हो गया, देखिए आप देख सकते हैं, यहाँ देख सकते हैं कितने बेहतर साउंड से चल रही है, ठीक है। तो देखिए आपने किस तरीके से बेहतरी ये हमने कर दिया है इसको। तो आपके पास भी कोई तरह का इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है तो इस तरीके से आप एक बार ट्राई ज़रूर कर सकते हैं कि हाँ कहाँ से आपकी जो बेस लाइन है ये अक्सर प्रॉब्लम आ सकती है इस लाइन में, जिसके रीजन से आपको प्रॉब्लम हो सकता है। तो अच्छे से आप देख लीजिए कि यहाँ से लेके हमने इसको ये पे नहीं कनेक्ट किया है, पहला वाला कनेक्ट करके यहाँ पे कनेक्ट किया है, ठीक है। थैंक यू।